नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, फिटकरी अधिकतर घरों में अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए काम में ली जाती है। इसके अलावा ये घर में सुख शांति बनाए रखने में भी काम आती है। व्यापारी इसे अपने बिजनेस को बढ़ाने में उपयोग में लेते हैं। लेकिन दोस्तों, आज हम आपको फिटकरी के एक ऐसे प्रयोग के बारे में बताएंगे जिसके इस्तेमाल से आप अपनी सालों पुरानी खांसी, दमा या सांस की जुड़ी किसी भी प्रकार की बीमारी को मात्र 7 दिनों में जड़ से खत्म कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों, जानते हैं फिटकरी के इस प्रयोग के बारे में। दोस्तों, सूखी खांसी, कफ वाली खांसी या दमा या सांस से जुड़ी कोई भी बीमारी शिकायत हो तो फिटकरी को पीसकर तवे पर भून ले। अब इस भुनी फिटकरी में दुगनी मात्रा पिसी हुई मिश्री मिला दें। अब इस मिश्रण को आधा चम्मच सुबह और शाम 7 दिन तक नियमित सेवन करने से बीमारी जड़ से खत्म हो जाती है। दोस्तों, अगर हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आई हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।